नेक्स्ट जो दूसरे बच्चे हैं उस बच्चे को उसकी साउंड बतानी है कि किसकी साउंड है ना। कोई भी जानवर, जो भी जानवर की निकालो। आप आओ कीप चैनल। ओके, आप किसी की भी साउंड निकालो। म्याऊ म्याऊ। यस, आप बताओ किसकी साउंड है ये? बिल्ली। बिल्ली की साउंड है। क्लैपिंग करो। चलो आओ नेक्स्ट। आप कुत्ता। क्या है ये? डॉगी। कुत्ता नहीं बोलोगे, डॉग। ओके, डॉगी। ओके, क्लैपिंग करो। यस, आप निकालो कोई भी साउंड निकालो जिस भी जानवर की आती है। वो तो बोल दिया, और बोलो नेक्स्ट साउंड पे। मैं बोलो। मैं कौन, क्या चीज है? बकरी। ओके, बैठो। आप आओ बेटा। अरे आ गया। निकालो कोई साउंड, बोलो बेटा। चू चू, ये किसकी आवाज है बताओ? चिड़िया। चू चू कौन बोलती है? चिड़िया। चलो नेक्स्ट। सनप्रीत आप आओ। कोई भी आवाज निकालो। बिल्ली की आती है, बकरी की आती है, गाय की आती है? गाय कैसे बोलती है? गाय की निकालो तो साउंड। गाय का निकालो। निकाल दो जो भी आपको आते साउंड। जोर से बोलो। गाय कैसे बोलते हैं? मैं कैसे बोलते हैं? गाय कौन बोलते हैं इसे? आओ बैठो। ओके अश्मित कम। किसी की भी निकाल दो। बोल बोल बोल। म्याऊ। ये क्या है? बिल्ली। चलो नेक्स्ट। आप आओ परी। एक बार आप आओ परी को दीदी को। यस, शेर की आवाज। आप बताओ नेक्स्ट। अभी किसी को साउंड निकालनी आती है? आप आओ। आप बैठ जाओ।